ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਰਾਮ ਰਾਮ, ਆਦਾਬ। ਸਭ 'ਚ ਬੈਠੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਨਮਸਕਾਰ। ਆਸ ਕਰਦਾ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਣਗੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਡੀਓਸ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਇਸ ਨਿਮਾਣੇ ਜੀ ਨੂੰ ਮਾਣ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੱਕ ਜੋ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਆਏ ਨੇ ਉਸ ਬਾਰੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਸੋ ਉਹ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਅੱਜ। ਥੰਬਨੇਲ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਯੂਰਪ ਆ ਗਏ ਹੋ, ਕਿਵੇਂ ਅਗਲਾ ਸਟੈਪ ਕੀ ਲੈਣਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਆਸਟ੍ਰੀਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਰਮਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਆ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਸਟੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਰਹਿਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, 450 ਯੂਰੋ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਜਰਮਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਆ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀਦਾ। ਪੇਪਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਦੇ, ਅਸਾਈਲਮ ਅਪਲਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਆ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਹੇ ਪਾ ਦੇਣਾ ਗਾਹਾਂ ਦਾ ਕੰਮ। ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਕਿਹਾ, ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ। ਮੀਂਹ ਵੀ ਪੈਣ, ਬੱਦਲ ਖੁੱਲ੍ਹਾ, ਮੀਂਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਜਾਂਦਾ ਬਈ। ਚਲੋ, ਰੱਬ ਦੀ ਮੌਜ ਆ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਅਸਾਈਲਮ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਲੈਣੀ ਆ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਹੀ, ਵਰਕ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਸੌਰੀ ਟੂ ਸੇ, ਬਟ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਸੋ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੱਲ ਆ, ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ 777 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਦੇਖਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਹੱਲ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅਸਾਈਲਮ ਆ ਗਈ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਖਰਚਾ ਪਾਣੀ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲੱਗਦਾ 450 ਯੂਰੋ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ, ਉਹ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲਾ ਸਟੈਪ ਕੀ ਲੈਣਾ, ਸਿਆਣੇ ਨਾ ਬਣਿਓ, ਸਿਆਣੇ ਨਾ ਬਣਿਓ ਕਿ ਮੈਂ ਬਸ ਬਣ ਜਾ, ਮੈਂ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਈਆ ਛਾਪ ਲਾ ਹੁਣੀ। ਇਹ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਣਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਸਦਕੇ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਓ, ਆਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਛੱਡੋ ਇੱਥੋਂ, ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਇੱਥੋਂ ਬਾਹਰ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੰਮ ਦੱਸਣਾ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਲਾਲਚ ਬੈਠਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਭੋਰਾ ਕੁ ਸਾਹ ਦਿਓ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਭਾਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਰਨਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ, ਅਸਾਈਲਮ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਲਈ ਆ, ਓਕੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੇਸ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਕੰਮ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੋਲੀ ਸਿੱਖੋ ਇੱਥੇ ਦੀ ਲੋਕਲ, ਉਹ ਸਕੂਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਊਸ ਬਿਲਡਿੰਗ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਡਿਪਲੋਮਾ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਕਰਨਾ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ, 3 ਸਾਲ 4 ਸਾਲ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕੈਟਾਗਰੀ ਹੈ। ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤੜ ਬੰਦੇ ਬਹੁਤ ਆਪਣੇ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਯੂ ਕੈਨ ਗੋ ਫੋਰ ਇਟ, ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦੇ, ਸਭ ਕੁਛ ਬਣਾਉਂਦੇ ਇੱਥੇ ਇਹ, ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਣੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਬੰਦੇ ਆ, ਘੱਟ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ, ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੀ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਆ ਗੈਸਟਰੋਨੋਮੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਊਸ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਰਨਾ 3 ਸਾਲ 4 ਸਾਲ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਡਾ, ਮੁੰਡੇ ਮੈਂ ਪੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਦੇਖੇ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਫਜ਼ੂਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਲੱਲੀਆਂ ਛੱਲੀਆਂ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ, ਉਹ ਛੱਡ ਭਾਅ ਤਾਂ ਐਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਬਣਨੇ, ਮੁੜ ਕੇ ਸਭ ਕੁਛ ਬਣਦਾ, ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੋਵੋਗੇ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਬਣੂਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਹਾਊਸ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਰੋਗੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮਿਲਣਗੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ। ਫਿਰ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੇ ਰਾਹ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲਿਓ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਭਰੋਸਾ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ, ਜੇ ਸ਼ਕਲ ਸੂਰਤ ਆ, ਚਲੋ ਛੱਡੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਜੇ ਕੋਈ ਗਾਉਣਾ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡੋ, ਜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ, ਜੇ ਇਕੱਲੇ ਹੋ, ਜੀਵਨ ਸਾਥੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਮਿਲ ਜੂਗੀ।
इतने शकल नहीं देखती, थोड़ी कॉन्फिडेंस नहीं देखना, थोड़ा स्टाइल नहीं देखना, अकल देखनी थोड़ी। थोड़े को अकल हैगी ता तुसी ए बाजी जित जोगे, थोनू कोई ना कोई मिल जूगी। ठीक है, उहदे वास्ते की करना पैंदा, हरेक शहर के इत्थे इंटरनेशनल फ्रेंड्स जिहड़े भी शहर चो पेज बने हुए फेसबुक के उत्ते, उत्थे जाओ, सोशलाइज होना पैना, लोगों नाल गलबात करनी पैनी आ। अंग्रेजी बड़ी जरूरी आ जां लोकल भाषा, अंग्रेजी नहीं आउंदी छड्डो उहनू, लोकल भाषा जिहड़ा थोनू ऑप्शन देना सिटी ने उहनू चूज़ करना, पढ़ाई करनी आ, बोली सीखनी आ सब तो पहला काम। फिर हाउस बिल्डिंग जिहड़ा मैं कहा उहदे विच जाना, डिप्लोमे दे विच रेस्टोरेंट चले जाओ, जिहे जी थोड़ी क्वालिफिकेशन उहदे विच चले जाओ, वह करना। फिर उस तों बाद तीजा स्टैप हैगा सोशल लाइफ का, सोशल लाइफ अपनी बना के रखनी आ, तुसीं लोगों के विचरना। उस वास्ते थोनू दसता इंटरनेशनल फ्रेंड्स जिहड़े भी शहर आ, उस शहर का नाम पा देना, थोनू फेसबुक पर पेज लभ जूगा। यह यूरोप का स्टाइल आ, नवे लोग जिहड़े आउंदे उह इन्हां प्लेटफॉर्म्स से ही मिलते हैं। सो उत्थे सोशल साइट पर जाओ, उत्थे लभो पेज, उत्थे ज्वाइन करो, उन्हां दी मीटिंगां हुंदियां, उत्थे जाओ, लोगों को मिलो, आपकी गलबात रखो, मैसेज करो। जिवें पढ़ोगे देखोगे लोग उत्थे बहुत मैसेज करते, मैं नवा आया इत्थे, मैनू फ्रेंड्स की लोड़ आ ना, तो उत्थे थोनू बहुत लोग मिलणगे। सो बी इंटैलीजेंट। ये काम जिहड़े हैगे दो काम आ थोनू दसते आ, ये कर लोगे दो चार सालों के सैट हो जाओगे, जब तक तुहाडा असाइलम का केस जिहड़ा हैगा हौली हौली अगे प्रोसैस जाना, उन्ने चेर दे विच तुसी इधरों कोई ना कोई लाइन आपकी फिट कर लेनी, चाहे हाउस बिल्डिंग कर लो, चाहे कोई कुड़ी लैके ब्याह करा के आपका जिम्मे भी हैगा उहदा फरदर प्रोसैस, वह भी मेरे तो जानकारी लै लो जो मर्जी, तो तुसी अपनी जिंदगी सैट कर सकते हो, ना कि धक्के खाने, दस दस साल इत्थे लटकना, वह सब जिहड़ियां गल्लां हैगियां उहदे विच जाण दी लोड़ नहीं है। मेरे तो सलाह लै लियो, डीसी साहब 777 इंस्टाग्राम से जाओ, फॉलो कर लो, मैसेज कर दियो, जवाब दे दूँ थोनू, गरंटी आ। बाकी संग बहुत आउंदी आ, बोलन लगे ये बार बार कि यार एक मेरा चैनल बनाया मैं ट्रैवलिंग योगी, मैं थोनू चीज़ तो इत्थे भी इस चैनल पर भी प्रोडक्ट दिना कि भाई आ सिस्टम है, इनू अपना लो, जिंदगी सफल हो जाऊ। हुण जिवें थोनू दसता इत्थे जिहड़े आ गए आ उन्हां दा की हल आ, ठीक आ, मेरे नाल गल करो एनी टाइम। ट्रैवलिंग योगी मेरा चैनल आ देख रहे हो, इहदे उत्ते कोशिश कर रहे वध तों वध वधिया करन दी, हजे टीचा जिहड़ा मेरा हैगा वह पूरा नहीं होया, वह मैं एक स्पैशल वीडियो बनाउणी आ उहदे वास्ते, आ जिहड़ियां हुण कुछ वीडियो आउणगे उस तों बाद उह सीरीज शुरू होगी, फिर तुसीं देखोगे होर भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट। मैं इन्ना प्यार नाल ची काम करदा उत्थे, इन्ने प्यार नाल वीडियोज़ बनाउंदा थोड़े वास्ते, मैं लैके आउंदा प्रोडक्ट कि देखो इंजॉय करो। मैं ये नहीं कहिंदा उत्थे कि 50,000 दे विच जी तुसीं बुड्ढा पेस्ट घूम लोगे, 60,000 तुसीं जर्मनी घूम लोगे, नहीं, मैं गधे वाला काम नहीं करदा, क्योंकि उहदे वास्ते बंदे ने वीज़ा लैना, वीज़ा लैके इत्थे आऊगा, वीज़ा पहला लगेगा किवें लगेगा उहदे बारे कोई जानकारी नहीं दिंदा। जिन्ने भी हैगे यूट्यूबर सारे यही कहते, कोई कहता 20,000 में बुड्ढा पेस्ट, 50,000 में फलाना, है ना, ये जड़िया गल्ला बेवकूफ बनाने वाली गल्ला, सुपने दिखाने वाली, अपना वो काम नहीं है, सीधी स्पष्ट गल। सो वो मैं वीडियो बनाना थोनू, मैं कोई खर्चा नहीं दसदा उत्थे कि मेरा किन्ना खर्चा होया, मेरे होस्टल का की खर्चा, या मेरा बोट का क्रूज़ का की खर्चा, या मेरा खाण पीन का किन्ना खर्चा, मैं कुछ नहीं दसदा वो, क्योंकि वो रिलेवेंट नहीं है। कोशिश करूँगा मैं बना दें पहला उदू, इस स्टैप तो पहला ये मैं कर सकता, पर मैं दसा जी मैं इतने आया, इतने मैं इतने रहा, इतने रहा, आ खादा, इतने घूमया फिरा, कोई इन्ना मेरा खर्चा आया। देखो नॉर्मल हरेक बंदा जिहड़ा इंटरनेशनल ट्रैवल करता उन्हूं पता हुंदा कि भाई उत्थे इन्ना खर्चा होना मेरा, उत्थे आ फैसिलिटी आ, आ होस्टल आ जिथे मैं रह सकदा जाके, जिथे 4-5 होर रुपए मैनू कोई प्रॉब्लम नहीं, वह बजट ट्रिप आ, वह सारे जानते हैं। जिहड़ा बंदा हुण कहिंदा मैं रहना ही सौना ही कल्ले ने आ, ते करके मैं उत्थे कोई इहो जी गाइडेंस नहीं दिंदा, पर हाँ मैं एक रिक्वेस्ट आ कि भाई जदों इत्थे प्यार दिंदे हो, इत्थे किन्ने रोज़ सबसक्राइबर वध रहे ने अपने,
कम्यूनिटी के मैं मैसेज पाँगा उन्होंने लाइक कर दिया करो जाके यार घट्टो घट थोड़ू दिख जाता घट्टो घट मैं पता लगे कि मेरा चैनल जरा स्टॉप होया फंक्शन कर लग गया तुम उन्होंने जो मैं पोस्ट पाँगा लाइक ही दे दिया करो घट्टो घट मैं पता लग जाए कि हाँ जो मैं काम कर रहा पहुँच रहा लोगों तक आ जी वीडियो शेयर कर दौ आप भैन भाइयों के बच्चे कोई संघ लगती है कोई पैसे ला मंगता थोड़े तो या थोड़ा कोई गाल कड़ता जो कोई गाल कड़ता तो मेरे ना दस दौ कि भाजी आ गाल कड़ी है मैं शेयर की थोड़ी वीडियो मैं स्क्रीनशॉट लैके भेज दो मुड़ के कदे नहीं कहता मैं पर इन्ना काम तो कर दौ यार एडे मतलब ही होने का कोई फायदा नहीं है ना कि गल पल जो काम की गलबात हैगी मिल गई असी की लेना देना सब शेयर करके की कहू अगला इस की कहू अगला ये चक्कर के फिर मैं इतने थोनों कदे गल ही ना दसा मैं भी कह सकता यार मैं इतने जड़िया गल् करदा ये तो मैनू नुकसान हो सकता हाय मेरा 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 घर उजड़ सकता मैं टाइम खराब करता इतने टैलीफोन से गल् करता सारे सारी सारी दिहाड़ी तो मेरी मेरी घर की कहूगी निकलो बहर जी इतों तुम तो साडे जोगे है ही नहीं हम इन्ह लोगों खातर तुम सारी दिहाड़ी काम करते हो सो कहने का मतलब भाई ये शर्म शुरम नहीं करी दी थोड़ा भरा वा थोनू पता मेरे को भी आदि वीडियो लोग मैं रोज़ भेजते जोड़े भेजते उन्होंने ये पूछना चाहना कि भाई तुम मेरी गाह भेज दे मेरा सिंपल क्वेश्चन सो मैं आस आ भेजते हो गए पर जो नहीं भेजते उन्होंने खातर यह गल कि भाई जरूर वीडियो गाह शेयर करो ताकि ग्रोथ हो ना वो ग्रोथ होगी मेरा भी घर चलू मेरा घर चलू मतलब कहने का यह नहीं है कि ये तो चलूगा पर हाँ मैं एक सिस्टम चेंज किया अपनी जिंदगी दे तो मैं इतने थोनों गाइड भी करदा थोनों एडवाइस भी करदा तो वह प्रूफ भी देना मैं तो इस करके मैनू भी उस चीज़ की भी लोड़ हैगी दैट्स वाई आई एम सेइंग ठीक है बाकी थोड़ी मर्जी है थोड़ी मौज आ लल्लू करे कवलियाँ रब सिद्धियाँ पावे एक चैनल मेरा सीधा आ दूजे तो मैं मेहनत कर रहा वीडियो पा रहा सारी दिहाड़ी लगती है मेरी एडिट करन दे विच वॉइस ओवर करन दे विच कुछ नवा करन दी हमेशा चाहना होंदी आ कि थोनू वधिया कॉन्सैप्ट मिले जिदा मैं कहा कि अबासियां लेंदे हुए उठते हुए यह जे देखने तो भाई देखी चलो है ना ओदा लो आनंद मैं किसी का नाम नहीं लेना मैं किसी नूं भंडना नहीं मैनू आप दे मेरा चैलेंज मैं आप हाँ है ना मैं अपने आप नूं चैलेंज दिता कि भाई इत्थे सक्सैस होना तो मैं होना चाहे वो वास्ते मैनू जो मर्जी कहना पवे करना पवे मैं कर रहा इत्थे थोड़ा मैं एक रिक्वेस्ट कर रहा आने वाली वीडियो के भी करूँगा कि भाई जिन्हें नहीं किया चले जाओ जरा नवा वह भी उत्थे चले जाओ है ना सो बद उन्हों चैनल में जाके सपोर्ट दियो आपका प्यार दियो वीडियो कुछ ही वीडियो ने नाले सोहनिया वीडियो बनिया हुई कोई माड़िया वीडियो नहीं लेटैसट जिहड़ियां दो आई हैं उन्होंने देख लो जाके जिहड़ियां दो तीन लेटैसट वीडियो है उन्होंने देख लो शायद माड़ा मोटा चंगा लग जावा मैं ठीक है इन्नी गलबात इन्नी गलबात अज की वीडियो इतें खत्म करते हैं सब च बैठे परमात्मा मेरा नमस्कार रब रखा जी।